स्वागत करता हूँ तुम सबका और एक नया वीडियो में। वैसे तुम लोगों को पहले ही बता दो, आज तुम लोगों को एक प्रैंक मिलने वाली थी, लेकिन कुछ रीजन की वजह से वो प्रैंक में आज डाल नहीं पाया। लेकिन कल यानी कि नेक्स्ट डे तुम लोगों को प्रैंक वो मिल जाएगी। लेकिन आज बड़े ही इंटरेस्टिंग एक वीडियो तुम लोगों को मिलेगा और वो है व्हाट्स इन माई बैग। बहुत लोग करते हैं कौन सा गियर में यूज करता हूँ, कौन सा कैमरा में यूज करता हूँ, कौन सा कैमरा में पहले यूज करता था, कौन सा कैमरा में अभी यूज कर रहा हूँ, कौन सा माइक यूज करता हूँ, कौन सा ट्राइपॉड यूज करता हूँ, कौन सा गोरिल्ला पॉड यूज करता हूँ। सारा कुछ मैं तुम लोगों को दिखाऊंगा, कैसे मैं व्लॉग शूट करता हूँ, सब कुछ मैं तुम लोगों को दिखाऊंगा। पूरा वीडियो जरूर देखना। अगर तुम इस चैनल पे नए हो, मेरा नाम है एसएस, तुम लोगों मेरे कैसा तुम्हारा भाई ऐसे ही धुआंधार वीडियो नहीं है। दिस इज काइंड ऑफ माय पर्सनल वीडियो। आज देखो वेडनेसडे है और ये पर्सनल वीडियो देने का दिन नहीं था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैंने वीडियो शूट किया था, वो रिकवर नहीं हो रही है। तो मुझे लगा कि तुम लोगों को ये वीडियो देना बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि मैं वीडियो स्किप नहीं करना चाहता और तुम लोग भी जानना चाहते थे कि मेरा इक्विपमेंट्स क्या है। तो मुझे लगा आज का दिन सबसे बढ़िया दिन है ये तुम लोगों को दिखाने के लिए। तो सबसे पहले मैं तुम लोगों को दिखा दूं मेरा बैग। तो दिस इज द बैग इटसेल्फ, ठीक है। तो ये मेरा बैग है लो प्रो प्रोटेक्टिक AW450। काफ़ी बड़ा बैग है और काफ़ी मजबूत, काफ़ी ड्यूरेबल बैग है। इसको मैं करीब 6 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। ये मुझे पड़ा था तो 17,000 अमेजोन में मिलेगी, लेकिन मैंने लोकल मार्केट से लिया था, इसीलिए मुझे ये पड़ा था 12,700 रुपये में। तो ये बैग मैंने लिया था, जैसे कि देख सकते हो ये लो प्रो का बैजिंग किया हुआ है इधर 450 AW। और इसका सबसे अच्छा मुझे चीज़ लगा है ये हार्ड शेल, मतलब इसमें तुम्हारे लाखों का सामान रहता है। कैमरा वगैरह सारा कुछ बहुत महंगा इक्विपमेंट्स है, तो इसमें तुम्हारा लाखों का सामान रहता है, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत अच्छा एक बैग होना चाहिए। तो मैंने ये वाला बैग लिया। थोड़ा सा महंगा है, मुझे पता है 13,000 एक बैग के लिए स्पेंड करना इंडिया में थोड़ा सा महंगा है, लेकिन अगर तुम एक बार ले तो ये दिस इज रिलायबल, बहुत अच्छा बैग है। एक्टिव जोन इसको बोलते हैं, लो प्रो प्रोटेक्टिव के मतलब लो प्रो के लैंग्वेज में इसको एक्टिव जोन बोलते हैं। यानी कि तुम्हारा जो बैक है और हिप का एरिया है वो पूरा कवर कर लेगा, यानी कि तुम ज़्यादा से ज़्यादा वेट ले पाओगे। मैं पसीना हो रहा हूँ। सो गाइस ये रहा मेरा बैग और इसका सबसे और एक अट्रैक्टिव चीज़ मैं तुम लोगों को दिखा देता हूँ। दिस इज कस्टमाइजेबल, यानी कि मतलब ये जो तुम लोग देख रहे हो इसमें एक टांग आता है ट्राइपॉड का, और इधर ट्राइपॉड में माउंट कर सकते हो। मतलब एक्सटर्नली तुम ट्राइपॉड हो, चाहे वो गिम्बल हो, चाहे ड्रोन हो वगैरह, सारा कुछ तुम इधर ले सकते हो और कहीं पे भी कुछ भी लगा सकते हो। जैसे कि देख पा रहे हो, इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन ये एक खास है। ये रहा बॉटल लेने के लिए साइड में जगह, लेकिन इसको लोग बॉटल के लिए यूज़ नहीं करते। इसको इसमें मैंने भी देखा है बहुत लोगों को इसमें ट्राइपॉड लेके जाने के लिए इधर एक लगा देते हैं ये लोग स्ट्रैप। मैंने इधर 2 लगाया है, लेकिन इधर एक लगाया जाता है। तो एक क्या करते हैं लोग, इधर लगा देते हैं, तो इधर भी एक ट्राइपॉड लेते हैं, इधर भी एक ट्राइपॉड लेते हैं, 2 ट्राइपॉड, ठीक है। तो अभी मैं तुम लोगों को दिखा दूं, ये रहा मेरा बैग। सबसे पहले बैग खोल लेते हैं, एक ही शॉट में मैं पूरा वीडियो कंप्लीट करूंगा और उसके बाद मैं तुम लोगों को दिखाऊंगा मेरा व्लॉगिंग सेटअप। वो देखने के लिए पूरा वीडियो जरूर देखना। तो फर्स्ट ऑफ ऑल खोल लेते हैं। एक्चुअली बैग का 3 एक्सेस जोन है। सबसे पहले तुम ऊपर से खोल सकते हो बैग, ठीक है। तो यानी कि ये ऊपर इधर तुम खोल सकते हो, इधर काफी सारा सामान मैंने रखा है, मैं तुम लोग को एक एक करके दिखाता हूँ। ये बैग का 3 ओपन जोन है। ये साइड से भी तुम खोल सकते हो, जैसे कि देख पा रहे हो, इधर से भी तुम खोल सकते हो। ये रहा ये, और एक मतलब इजी टू एक्सेस। इधर से तुम कैमरा वगैरह डायरेक्ट तुम इधर से निकल सकते हो। और इधर भी सेम और एक है, ये देखो सेम और एक चेन है, मतलब 4 एक्सेस जोन है। लेकिन इसका मेन जो एक्सेस है, मतलब मेन पूरा सामान तुमको मिलेगी इधर से, इस साइड से, मतलब पीछे से। तो सबसे पहले बैग खोल लेते हैं। तो ऐसे करके खोलते हैं। इसका जो चेन है बहुत ही अच्छा चेन है। सो मेरा बैग कुछ ऐसा दिखता है, मुझे पता है काइंड ऑफ वेरी मेसी है मेरा बैग, लेकिन एक एक करके मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ मेरा जो मेन इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। कैमरे के बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, शायद से ये कैमरे से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो है मेरा लैपटॉप। ये रहा मेरा लैपटॉप मैकबुक एयर। मैं एप्पल का मैकबुक एयर यूज़ करता हूँ। दिस इज वेरी रिलायबल, लाइट वेट एंड वेरी ड्यूरेबल। बैटरी इसका है काफ़ी अच्छा है, मैं हाईली रिकमेंड करूँगा। स्टिल दिस इज वर्थ इट। इफ़ यू बाइंग 50,000 और 60,000 लैपटॉप, यू शुड गो फॉर दिस वन। दिस इज लाइक वेरी ड्यूरेबल एंड लाइक तुम लोगों को मैं ओपन करके दिखाता हूँ। इसका जो पीछे जो लिड जलता है ना, दिस इज शोइंग द एप्पल लोगो ऑन बैक साइड। सो दिस इज जस्ट लिड एंड जो नया मैकबुक एयर या फिर मैकबुक प्रो आया है, उसमें पीछे लोगो जो वो ग्लोइंग लोगो नहीं है, तो ये मेरे लिए काफ़ी अनोइंग है। लेकिन लोगों से कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका जो काम है बहुत ही खतरनाक है। इसमें तुम फाइनल कट प्रो चला सकते हो, आराम से चलती है। यानी कि मैक का जो मेन मतलब सॉफ्टवेयर देते हैं एडिटिंग के लिए, मैं एक्चुअली एडिटिंग के लिए इसको यूज़ करता हूँ।
उसके ऊपर गेमिंग तो इसमें हो नहीं पाएगा क्योंकि दिस इज नॉट फॉर गेमिंग, दिस इज फॉर प्रोफेशनल वर्क। अगर तुम एक प्रोफेशनल हो तो मैकबुक एकदम हाईली रिकमेंडेड है। अगर तुम गेम खेलना चाहते हो यू कैन गो फॉर द विंडोज, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसको करते हैं साइड। ये रहा मेरा मेन इक्विपमेंट। उसके बाद मैं आता हूँ मेरे सेकेंड कुछ इक्विपमेंट से, जैसे कि मैं कुछ लेंस यूज़ करता हूँ। दिस इज़ माई फर्स्ट लेंस, ये मेरा जूम लेंस है। ये जूम लेंस 55 to 200 नॉर्मल किट लेंस के साथ आता है, यही मैं यूज़ कर रहा हूँ अभी। वेरी सून आई एम गोना चेंज दिस लेंस, कर लूँगा। और उसके बाद मैं और एक लेंस यूज़ करता हूँ और वो है यंगनू का 50mm। मैंने कैनन का लिया था, वो थोड़ा महंगा आता है तो मैंने यंगनू का ले लिया था। तो अभी भी मैं यूज़ कर रहा हूँ। मेरे फोटोज़ वगैरह ज़्यादा सब कुछ जो तुम लोग देख रहे हो ये फोटो सारा कुछ इसी लेंस से लिया गया है। अभी आता है कैमरा के ऊपर, मैं कौन सा कैमरा यूज़ कर रहा हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं उस कैमरे से शूट कर रहा हूँ। आई हैव वन कैमरा राइट नाउ, तो मैं तुम लोगों को वैसे दिखा नहीं सकता, तो मैंने एक इंतजाम किया तुम लोगों को दिखाने के लिए मैं कौन सा कैमरा यूज़ करता हूँ। सो मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ मैं कौन सा कैमरा यूज़ कर रहा हूँ, बेसिकली तुम लोग देख लेना। दिस इज कैनन 80D, अभी मैं करंटली यूज़ कर रहा हूँ। कैनन 80D है जैसे कि देख पा रहे हो। उसके ऊपर एक बोया का माइक लगा हुआ है, रोड वीडियो, हाँ रोड वीडियो बोल लो, रोड वीडियो माइक गो, ठीक है, रोड वीडियो माइक गो माइक है, रोड वीडियो माइक है ये। और दिस इज कैनन 80D जिससे मैं अभी शूट कर रहा हूँ, तो मैं इसको दिखा नहीं सकता। और नीचे मेरा एक जो ट्राइपॉड लगा हुआ है, जैसे कि देख पा रहे हो, एक ट्राइपॉड नहीं बोल सकते इसको, गोरिल्ला पॉड बोलते हैं, तो इसको गोरिल्ला पॉड लगा हुआ है। और दिस इज माई फुल सेटअप, जैसे कि देख पा रहे हो, काफ़ी अच्छा सेटअप है, काफ़ी मज़ेदार सेटअप है। मतलब इसको लेके व्लॉगिंग करने में काफ़ी मज़ा आता है और यही मेरा सेटअप है। और बाकी जहाँ तक मेरा और कुछ मतलब मैं यूज़ करता हूँ वो भी दिखाता हूँ। मैंने कैमरा दिखा दे, ये लेंसेस, ये कैमरा, और ये रहा मेरा चार्जर का सेक्शन जिधर मैं चार्जर रखता हूँ मेरा। ये मेरा मैकबुक का चार्जर है। वैसे मैं पूरा इसको यूज़ नहीं करता हूँ, ये मोटा वाला तार को यूज़ नहीं करता हूँ, ये छोटा वाला तार को ही मैं यूज़ करता हूँ, लेकिन फिर भी इसको रखा हुआ है। इसका ये जो प्लग है इधर है, ये इसके साथ लगता है। तो फिलहाल इसको रखते हैं अंदर और एक एक करके दिखाता हूँ। और ये पाउच बहुत ही इंपॉर्टेंट पाउच है, इधर आओ। ये जो पाउच है इसके अंदर मेरे बाकी के वायर्स वगैरह जैसे कि देख पा रहे हो पूरा मेसी होके रखा है। लेकिन ये जो मेरा बैटरी मैं वो भी दिखा रहा हूँ, बोया का जो माइक है उसका बैटरी है, उसके बाद बोया का माइक का फाइनल कट भी है। और ये रहा मेरा, इसमें कार्ड्स रहते हैं, जैसे कि देख पा रहे हो 2 कार्ड अभी है 16 GB के, 2 कार्ड मैं रखता हूँ, 2 कार्ड यूज़ कर रहा हूँ अभी भी 16 GB। तो ये कार्ड मैं यूज़ करता हूँ। और ये रहा मेरे बैटरी, मेरे पास करीब 16 बैटरी है क्योंकि मैं एक्स्ट्रा बैटरी रखना बहुत पसंद करता हूँ। और रिसेंटली मैंने 80D को परचेस किया है। ये है मेरा हेडफोन, बेसिकली ये हेडफोन काफ़ी अच्छा है। मैंने इसको परचेस किया था 2-3 हफ्ते पहले। दिस इज़ बोट 510 रॉकर्स ऐसे कुछ बोलते हैं। ब्लेड साउंड इसके खतरनाक साउंड है, लेकिन इसका एक ही प्रॉब्लम है, इसको तुम फोल्ड नहीं कर सकते हो, दिस इज़ टू हैवी, तो इसलिए मैं इसको बैग के अंदर कैरी करता हूँ। ये रहा मेरा हेडफोन और ये रहा मेरा हार्ड डिस्क। दिस इज सो इम्पॉर्टेंट, सो इम्पॉर्टेंट फॉर मी। इसके अंदर मेरा सारा कुछ रहता है। ये 1 TB का हार्ड डिस्क है। और देखो बेसिकली मैकबुक के साथ तुमको SSD मिलती है, मतलब HD मतलब हार्ड ड्राइव ऐसे वो नहीं, स्टोरेज नहीं मिलती है, तो तुमको SSD मिलती है। तो इसका SSD स्टोरेज सिर्फ और सिर्फ 128 GB का है, जो कि मेरे फ़ोन से भी कम है। तो मेरा फ़ोन 32 GB है, फ़ोन अभी भी क्या है तो अभी फिलहाल इसमें आते हैं। तो इसमें मेरा 1 TB का स्टोरेज रहता है, तो काफ़ी मेरा अच्छे से चल जाता है। और ये रहा मेरा बोया का जो बैटरी मैंने तुम लोगों को दिखाया, उसका चार्जर, मैं चार्जर वगैरह सारा कुछ इधर ही रखता हूँ। जैसे कि देख पा रहे हो, इसको इधर प्लग करते हैं और इधर बैटरी लगा के प्लग कर देते हैं। तो ये एक ब्लूटूथ स्पीकर है जो मुझे जैप कंपनी ने भेजी थी। और वो जैप से ये ब्लूटूथ स्पीकर मैंने रिसीव किया था। जैप ने मुझे बोला था कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाओ, बहुत दिन से ये लोग बोल ले, अलग से मैं इसके ऊपर तुम लोगों को एक वीडियो बनाऊंगा और वीडियो बना के तुम लोगों को दिखाऊंगा क्या है क्या नहीं है। तो फिलहाल इसको रखते हैं साइड में। ये जैप का बाद में दिखाता हूँ। और ये रहा मेरा बोया का माइक, ये रहा, ये 2 ट्रांसमीटर जैसे कि देख पा रहे हो, और ये एक रिसीवर बोया का। ये बोया का माइक में यूज़ करता हूँ। जितने भी प्रैंक मेरे देखते हो, जो भी देखते हो, इसी से शूट होता है, बोया का ट्रांसमीटर माइक। ये मैंने पहले भी एक अनबॉक्सिंग वीडियो बना के रखा है, अगर तुमने नहीं देखा है तो मैं कार्ड में या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जाके देख लेना। तो ये रहा मेरा बोया का माइक। और ये मेरा पावर बैंक जो कि MI का 20,000 mAh का है, जिसमें कोई भी चार्ज अभी फिलहाल है नहीं। और ये रहा मेरा 80D का चार्जर, इससे मैं अपना 80D का बैटरी को चार्ज करता हूँ। काफ़ी बढ़िया बैटरी है, काफ़ी टाइम बैटरी बैकअप तुमको दे देती है। बेसिकली मेरा पूरा बैग खाली हो चुका है। इसके अंदर मेरा और एक सनग्लासेस है, मैं सनग्लासेस इधर रखता हूँ अपना, ये साइड में सनग्लासेस रखता हूँ। ये मैंने सनग्लासेस रख दिया, पूरा बैग खाली हो गया। जैसे कि देख पा रहे हो, दिस इज ऑल इट। जैसे कि देख पा रहे हो, काफ़ी ज़्यादा मेसी है।
दिस इज माय ऑल इक्विपमेंट्स इंक्लूडिंग माय कैमरा। तो कैमरा मैं फिलहाल यूज कर रहा हूँ इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ। पहले मैं अपना ये जो नया कैमरा है 80D ये मैं यूज कर रहा था। इससे पहले मैं 200D यूज करता था, वो मैंने अपना भाई को दे दिया। इससे पहले मैं यूज करता था Canon 800D, वो कैमरा थोड़ा बाहर गई हुई है, एक दोस्त लेके गया है, तो वो बहुत जल्दी आ जाएगा वो वाला कैमरा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मैं ऐसे ही यूज करता हूँ। ये मेरे पूरे इक्विपमेंट्स है, टोटल अपना इक्विपमेंट्स अगर मैं जोड़ूंगा मेरा कैमरा वगैरह सारा कुछ मिला के और मेरा पहले वाला कैमरा अगर मिलाता हूँ, टोटल मिला के मेरा सब कुछ मिला के जो प्राइस मेरा आता है ये कम से कम 4 लाख का सामान होगा, सब कुछ मिला के। कीप इन माइंड, तुम अगर स्टार्ट कर रहे हो यूट्यूब चैनल, तुम अगर कोई जर्नी स्टार्ट कर रहे हो, यू डोंट नीड दिस। मैंने अपने बिट्टू से यानी कि मेरे पहले वाले फोन से जो कि था लेनोवो फैब 2 प्लस, उससे मैंने 80,000 सब्सक्राइबर गेन किए थे सिर्फ और सिर्फ एक फोन से। मैं उसी से वीडियो शूट करता था, उसी से एडिट करता था, उसी से अपलोड करता था। मेरे पास ना ही वाईफाई था ना ही कुछ था, बस अपना जियो और बस उसी से शूट करता था, उसी से अपलोड करता था। तो तुमको इन सब चीज़ों का ज़रूरत नहीं है। इफ़ यू स्टार्टिंग अप, जस्ट कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही मैकबुक का ज़रूरत है, नहीं कैमरा महंगे कैमरे का ज़रूरत है। हाँ, तो अगर तुम्हारा लेवल बढ़ता है, तुम उससे अर्न करते हो, फिर उसमें पैसा लगाओ। अदरवाइज तुमको कोई सामान का ज़रूरत है ही नहीं, बस अपना फ़ोन लगाओ, उसके साथ एक 200 का माइक खरीद लो, एनफ है, मोर देन एनफ है, कोई जरूरत नहीं है। आज के लिए इतना ही। मुझे आज की वीडियो अच्छी लगेगी और तुम लोग आज की वीडियो अच्छी लगती है, तुम लोगों को पता है तुम क्या करना है, लाइक मारो, कमेंट करके मुझे बताओ तुम लोगों को कैसा लगा। और ऐसे 2000 करना फर्दर वीडियो देखने के लिए कैनबी लाइफस्टाइल वेस्ट बंगाल नंबर 1 ब्लॉगिंग चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। और ये भी ब्लॉगिंग में ही आते हैं काइंड ऑफ, तुम लोग मेरा पर्सनल लाइफ से जुड़े हुए रहोगे और ये बहुत अच्छी बात है। तो आज के लिए इतना ही, मतलब परसों लेट वीडियो के साथ, खतरनाक हुआ है वीडियो, लिटरली बता रहा हूँ खतरनाक हुआ है, जरूर देखना परसों वाला वीडियो। बाय।